बुक्स दैट स्पीक में आप सभी का स्वागत है। वर्षा का घर जंगल के करीब है। गर्मी के कारण पानी की तलाश में एक शावक उसके घर के पास के कुएं में आ गिरा। फिर वर्षा ने क्या किया, कहानी सुनते हैं और जानते हैं। अब्बा, क्या आपने वो पानी वाली आवाज सुनी? उसने पूछा। नहीं तो, जाओ जाकर पढ़ाई करो। अब्बा ने कहा,